कभी सोचा है कि ये साग पका के खाने का आइडिया किस महान व्यक्ति का रहा होगा? जो साग होते हैं, पालक का साग, बथुआ का साग, सरसों का साग, चने का साग, पता नहीं कौन कौन सा साग। इसको पहले धुलो, काटो, बनाओ, फिर खाओ। अरे गाय को देखो, सीधा खेत में घुसती है और चढ़ लेती है। सीधे उसको प्रोटीन, आयरन और फाइबर भी मिल जाता है। तो हम इंसान इतना ड्रामा क्यों करते हैं? डायरेक्टली खेत में जाके चर क्यों नहीं लेते हैं? कम से कम हम औरतों को इस पूरे प्रोसेस से मुक्ति मिल जाती। जरूर ये आइडिया ना किसी सास का